સ ભગવતો અરહતો સમ્મા સંબુદ્ધસ્સ નમો તસ્સ ભગવતો અરહતો સમ્મા સંબુદ્ધસ્સ બુદ્ધમો તસ્સ ભગવતો અરહતો સમ્મા સંબુદ્ધસ્સ બુદ્ધં શરણં ગચ્છામિ ધમ્મં શરણં ગચ્છામિ સંગં શરણં ગચ્છામિ દ્વિતીયમપિ બુદ્ધં શરણં ગચ્છામિ દ્વિતીયમપિ ધમ્મં શરણં ગચ્છામિ દ્વિતીયમપિ સંગં શરણં ગચ્છામિ તતીયમપિ બુદ્ધં શરણં ગચ્છામિ તતીયમપિ ધમ્મં શરણં ગચ્છામિ તતીયમપિ સંગં શરણં ગચ્છામિ પાનાતિ પાતા વેરમણિ સિકાપદં સમાધિયામિ અદિન્નદાના વેરમણિ સિકાપદં સમાધિયામિ કામેસુમિચાચારા વેરમણિ સિકાપદં સમાધિયામિ મૂસાવાદા વેરમણિ સિકાપદં સમાધિયામિ સૌરામેરયમજ્જ પમાજટાના વેરમણિ સિકાપદં સમાધિયામિ સાધુ સાધુ દિવ્ય પ્રભરત્નતુ સાધુ વરદાનતુ આદ્ય કુલભૂષંતુ ભીમરાજા સકલ વિદ્યાપતિ જ્ઞાન સત્ય સંગતિ શાસ્ત્ર શાસનમતિ બુદ્ધિ તેજા પંકજા નરવરા રત્ન સ્વજન ઉદ્ધારા ભગવંતા મામુ સકરા ભક્ત કાજા સવદાર સંગરી શાસ્ત્ર નદ્રતા કરી છાપલા રિરિઉરી રૌદ્ર રૂપા મુક્તિ પંથ કોનતા જીર્ણ સ્મૃતિ જાળીલા ઉજાળીલા ગતિકા માર્ગ સાજા રાષ્ટ્ર ઘટના કૃતિ શોભતે આ ભારતી મહામાનવ બોલિતી સાર્થ સજ્ઞા શરણ બુદ્ધાસમિ શરણ ધમ્માસમિ શરણ સંગાસમિ ભીમરાજા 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 નથી મેં શરણં અયં બુદ્ધો મેં શરણં વરં હે તેન સજ્જ્ય વજ્જૈન હોતુ મે જય મંગલમ નથી મે શરણં અયં ધમ્મો મે શરણં વરં હે તેન સજ્જ્ય વજ્જૈન હોતુ મે જય મંગલમ નથી મે શરણં અયં સંગો મે શરણં વરં હે તેન સજ્જ્ય વજ્જૈન હોતુ મે જય મંગલમ સાધુ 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 એત દ્વારા ઈ સંવિધાન કો અંગીકૃત અધિનિયમિત ઔર આત્મસર્પિત કરતે હૈ જય ભીમ જય ભીમ જય ભીમ જય સંવિધાન જય સંવિધાન જય સંવિધાન ડોક્ટર બાબાસાહેબ આંબેડકરાંચા જય ભીમ નમો બુદ્ધાય લોર્ડ બુદ્ધા ટીવી ચેનલ પ્રસ્તુત મેરા ગાંવ ભારત કા સંવિધાન કરેગા આદર્શ ગાંવ કા નિર્માણ ઇસ કાર્યક્રમ મે આપ સભી દર્શકો તહે દિલ સે સ્વાગત દર્શકો મેં પ્રાધ્યાપક ગજેન્દ્ર ગવઈ એક એસા ગાંવ એક એસા શો જે શો મે હર ગાંવ મે જાકર હોતી હૈ સંવિધાન કે ઉપર ચર્ચા ઓર ઇસી પ્રકાર આજ હમ આ ચુકે હૈ ઓર આપકો ઉન્હી ગાંવ મે લેકે જા રહે હૈ યે ગાંવ હૈ મહારાષ્ટ્ર કે જલગાંવ ખાંદે જિલે કા બોદવાર તહેસીલ કા સુરવાડે બુઝુર્ગ ઓર યે સુરવાડે બુઝુર્ગ કા યે હૈ જેતવન બુદ્ધ વિહાર ઇસ જેતવન બુદ્ધ વિહાર કે સામને બહુત સારે લોગ હમારે સાથ જુડે હૈ જો લોગ બતાના ચાહતે હૈ સંવિધાન કે બારે મે ક્યુંકી યે શો મે હોતી હૈ સંવિધાન કે ઉપર ચર્ચા ઓર હમ એસે ગાંવ મે જાતે હૈ જિસ ગાંવ મે સમતા સ્વતંત્રતા બંધુતા ઓર ન્યાય ઇસ વિચારધારા ઉપર ચલતા હૈ ગાંવ કા કારોબાર સમાજ ચલતા હૈ ઉસ વિચારો પર ઓર એસે વિચાર
रखने वाले समाज का ये प्रोग्राम होता है और इसीलिए इस कार्यक्रम का नाम भी रखा गया है मेरा गांव। भारत का संविधान करेगा आदर्श गांव का निर्माण। दर्शकों, संविधान संविधान एक ऐसा दस्तावेज जो विश्व रत्न महामहिम डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर ने बनाया। यह संविधान लिखने के लिए बाबा साहब को 2 साल 11 महीने 18 दिन इतना समय लगा। दर्शकों, यह संविधान लिखने के लिए इस देश में एक ड्राफ्टिंग कमेटी बनाई गई जिसे मसौदा समिति कहते हैं। इस मसौदा समिति में 7 लोग थे। इन 7 लोगों में से बाबा साहब इस मसौदा समिति के अध्यक्ष प्रेसिडेंट रहे और इस मसौदा समिति के जो 6 लोग अलग थे वो सभासद लोग बाबा साहब को इस मसौदा बनाने के कार्य में कोई भी प्रकार का यहाँ पे सहकार्य करने का अपेक्षा नहीं करते थे, क्योंकि बाबा साहब जो ठहरे पिछड़े समाज से, वो नहीं चाहते कि किसी पिछड़े जाति का या पिछड़े समाज का व्यक्ति इस देश का यह संविधान बनाए, इस देश को एक आकार देने का काम करे या इस देश का शिल्पकार बने। इसके वजह से बाबा साहब के इस ड्राफ्ट बनने का कार्य को इन्होंने असहकार बताया और ये लोग ये ड्राफ्ट कमेटी ये मसौदा समिति छोड़कर अलग अलग कारण देकर बाहर हो गए। जैसे कि कोई प्रदेश चला गया, कोई इलेक्शन में व्यस्त हो गया या कोई अपने कारोबार में व्यस्त हो गया, कोई बीमार हो गया या इसमें से 1-2 मर गए। पूरा जिम्मा आ पड़ा बाबा साहब के ऊपर। दर्शकों, यह संविधान बनाने के लिए बाबा साहब ने अपना खून पसीना बहाया और 395 इतने आर्टिकल वाला ये संविधान बाबा साहब ने बना डाला, जिस संविधान के तहत बहुत सारे अधिकार इस देशवासियों को मिल जाते हैं, साथ ही साथ अपने कर्तव्य निभाने का भी यहाँ पे हमें संविधान बताता है। दर्शकों, फंडा राइट्स यानी कि मूलभूत अधिकारों के साथ साथ बाबा साहब के इसी संविधान ने इस देश के SC ST OBC माइनॉरिटी और पूरे भारतवर्ष के लोगों से यहाँ पे फ्री एजुकेशन की व्यवस्था की, जिससे मिल जाता है राइट टू एजुकेशन, साथ ही साथ हमें राइट टू इंफॉर्मेशन, राइट टू फूड्स, ऐसे बहुत सारे अधिकार और महिलाओं को 50% आरक्षण देने का काम भी बाबा साहब का ये संविधान करता है। और इसी महाराष्ट्र में बाबा साहब के संविधान के माध्यम से महिलाओं का इस पंचायत राज व्यवस्था में राजकारण में 50% आना अनिवार्य होगा, ऐसी तरतूद बाबा साहब का संविधान जब करता है तब हमारी चूल्हा फूकने वाली महिला गांव की मुख्य यहाँ पे सरपंच बन जाती है और वही कारोबार कराने का काम करती है। तो महिलाओं के लिए, शूद्रों के लिए बाबा साहब का संविधान एक प्रकार का यह संजीवनी साबित हो चुका है। तो आज इस देश में यही संविधान को यहाँ से हटाने का एक षड्यंत्र भी चालू है और यह षड्यंत्र को उजागर करने के लिए ही गांव-गांव में हम इस शो के जरिए लोगों में से यहाँ पे अवेयरनेस करते हैं, जन जागृति करते हैं। इसी प्रकार इस सुरवाड़ा बुजुर्ग में ये लोग हमारे साथ जुड़े हैं, जानेंगे इन्हीं लोगों से लोग क्या कहते हैं संविधान के बारे में, जानेंगे लोगों की जुबानी बन जाती है संविधान की कहानी, क्या कहते हैं लोग संविधान के बारे में। इस गांव के कुछ लोग हमारे साथ जुड़े हैं। जय भीम। क्या नाम है आपका? मनोहर सुरवाड़े। मनोहर सर, क्या कहोगे संविधान के बारे में? संविधान नहीं होता तो हम सब कुत्ते मंजरे ऐसे मर जाते। बिल्कुल, हमको कुछ भी हक नहीं मिलता। हाँ। संविधान बाबा साहब ने संविधान बनाया हम लोगों को जिंदा रखने के लिए। क्या बात, आज तक हम संविधान नहीं रहता तो हम मतलब हमारी जिंदगी कुत्ते से बेहतर हो जाती थी। संविधान संविधान है, संविधान हमारी जिंदगी है। क्या बात है, जोरदार तालियों के साथ। ये थे मनोहर सुरवाड़े, इस गांव के सामाजिक कार्यकर्ता। भारत की शान है, भारत की जान है भीमजी, तुम्हारा यह संविधान है। अगर इस देश से यह संविधान निकल जाए तो भारत की हो सकती है जान निकल जाएगी और ये भारत बन जाएगा खोखला, इसीलिए यह संविधान होना जरूरी है। दर्शकों, जानेंगे कुछ महिलाएं हमारे साथ जुड़ी है, ये महिला क्या कहती है संविधान के बारे में। कुछ महिला गीतों के माध्यम से भी अपना मनोबल यहाँ पे रखना चाहती है लॉर्ड बुद्धा टीवी के साथ। जय भीम। काय नाव तुमचं? सरूबाई जवळे। अच्छा, काय सांगाल बाबासाहेबाच्या घटनेबद्दल? बाबासाहेबाबद्दल, बाबासाहेबानं शिकलं, संघर्ष केलं आणि आम्हाला उजिडात आणलं। बिलकुल बिलकुल बिलकुल, त्याच्यामुळे आम्ही उजिडात आहे आणि चांगल्या पद्धतीनं जगतो, चांगल्या पद्धतीनं जेवतो जपतो आणि चांगल्या पद्धतीनं वागतो। बिलकुल, गाण्याच्या माध्यमातून सांगा बाबासाहेब। गाणं पहिले ही मुलगी म्हणजे। नाव सांग तुझं? प्रिया जयरा सुरवाडे। बोल प्रिया। गीता से चलता है ना चलता कुरान से, गीता से चलता है ना चलता कुरान से,
चलता है देश हमारा भीम के संविधान से, चलता है देश हमारा भीम के संविधान से। सबसे प्यारा ग्रंथ हमारा संविधान है भाई, संविधान है भाई। राष्ट्र ग्रंथ है घोषित है दो आवाज लगाई लगाई, जीने का हक देता है सबको सम्मान से, जीने का हक देता है सबको सम्मान से। चलता है देश हमारा भीम के संविधान से, चलता है देश हमारा भीम के संविधान से। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबको एक बनाए, सबको एक बनाए। संत स्वतंत्रता न्याय बंधुकाए पाठ पढ़ाए पढ़ाए। भारत महान मेरा सारे जान से, भारत महान मेरा सारे जान से। चलता है देश हमारा भीम के संविधान से, चलता है देश हमारा भीम के संविधान से। मेरे प्यारे भाई बहनों खबर सुनो एक ताजा, खबर सुनो एक ताजा। चाय बेचने वाले को भी इसने बनाया राजा, चाय बेचने वाले को भी इसने बनाया राजा। मेरे प्यारे भाई बहनों खबर सुनो एक ताजा, खबर सुनो एक ताजा। कहीं सारी नारी जाति को इसने बनाया राजा। चलती है आज उठाकर घूंघटो शान से, चलती है आज उठाकर घूंघटो शान से। चलता है देश हमारा भीम के संविधान से, चलता है देश हमारा भीम के संविधान से। गीता से चलता है ना चलता कुरान से, गीता से चलता है ना चलता कुरान से। चलता है देश हमारा भीम के संविधान से, चलता है देश हमारा भीम के संविधान से। डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर असे म्हटले आहे, ह्यूमन रिसोर्सेस हैव बीन डिफाइनड एज एलर्जी स्किल टैलेंट एंड नॉलेज ऑफ द पीपल व्हिच शुड बी अप्लाइड टू प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड रेंडर यूजफुल सर्विसेस। याचा अर्थ असा लोकसंख्येत ज्ञान कौशल्य बुद्धी वाढवायची असेल तर शिक्षणाशिवाय पर्याय नाही। एवढे बोलून मी माझे दोन शब्द संपवते। जय हिंद जय भारत। क्या बात है दर्शको, इतनी मधुर और अर्थपूर्ण भरी आवाज ये छोटी सी नन्ही सी गायिका इसी गाँव की, और ये स्किल हमारे समाज में दिखाई देता है जो संविधान के ऊपर स्वाभिमान से ये शब्द यहाँ पे सुनाई देते हैं हमें इस कार्यक्रम के माध्यम से। दर्शकों जानेंगे लोगों से इसी प्रकार क्या कहते हैं लोग संविधान के बारे में। हाँ संविधान है म्हणून आपण सही सलामत आहे, संविधान अमर राहिले पाहिजे। क्या बात, हेच माझी विनंती आहे कडकडीची आपल्या समाजाला। बिलकुल हाँ, म्हणून मी दोन शब्द गाणे म्हणत आहे। बाबांच्या या लाडक्या मुलांनो घरे हे सोडू नका, भीमाची अज्ञा मोडू नका, भीमाची अज्ञा मोडू नका। काळी काळी जमवनी जमवनी घरटे हे बनविले, काळी काळी जमवनी घरटे हे बनविले। त्यास परी आम्हाला सोडणी आम्हा दिले, बाबांच्या लाडक्या मुलांनो घर हे सोडू नका, भीमाची अज्ञा मोडू नका। हीच माझ्या समाजाला माझी कडकडीची विनंती आहे। जय भीम। सोन्या मोत्याची माळ कोणी घालो गळी, सुकान राहो बाई माझ काळ मनी, सुकान राहो बाई माझ काळ मनी। साहेबाची आठवण साहेबाची आठवण करीन पुस्तकी, साहेबाची आठवण करीन पुस्तकी।
त्यातच आहे मी बाई सुखी. साहेबाला म्हणती बाप, रमाला म्हणती आई, सुखान राहो बाई माझं काळ मनी, सुखान राहो बाई माझं काळ मनी. साहेब माझे हे विद्याब, साहेब माझे हे विद्याघर, साहेबांचं नाव गाजते जगभर. साहेब माझे हे विद्याघर, साहेबांचं नाव गाजते जगभर. सोन्या मोत्याची माळ असी राहो घडी, सुखान राहो बाई माझं काळ मनी, सुखान राहो बाई माझं काळ मनी. जय भीम. जोरदार आवाज, इतनी मधुर आवाज वाली महिलाएं हमारे साथ है, जो कि इस देश की जिसे गान कोकिला कहा जाता है, वो लता मंगेशकर से भी कई बेहतरीन महिलाएं हमारे समाज में है, और इन्हीं को यहाँ पे चांस देता है, संधि देता है लॉर्ड बुद्धा टीवी चैनल. जानेंगे लोगों से, लोग जुड़ते जाते हैं हमारे साथ, क्या कहते हैं. जय भीम. जय भीम. क्या नाम है आपका? बुद्धभूषण. बुद्धभूषण क्या कहोगे? संविधान असल्यामुळेच आपण स्वतःला सेफ्टी समजतो, आणि जगात सर्वात मोठी राज्यघटना आपल्या भारताचीच आहे, त्याच्यामुळे आपल्याला सर्वांना अभिमान पाहिजे की आपली राज्यघटनामुळे, आणि जे बाबासाहेबांनी आपल्याला जे अधिकार दिले त्या संविधानाच्या माध्यमातूनच आपण इथं, म्हणजे अधिकारामुळे आपण इथं बोलू शकतो. बिलकुल. जय भीम सर. माझं नाव सारंग सुरवणे. या संविधानानं आपल्याला पूर्ण जगामध्ये डेमोक्रेटिक कंट्री म्हणून सण समोर आणलेलं आहे, आणि आपले जे राईट टू इन्फॉर्मेशन, राईट टू स्पीच आणि राईट टू इक्वालिटी हे जे अधिकार दिलेले आहे, हे आपल्याला अगोदर नव्हते, पण या संविधानानं सर्वांना समानतेचे अधिकार दिलेले आहे. जय भीम. सुनील गायकवाड. जय भीम. बाबासाहेबांनी संविधान लिहून दलितांचा विकास केला, तब्बल 2 वर्ष 11 महिने 18 दिवस घटना लिहायला लागले होते. चांगले चांगले नेते राज्य घटना लिहिताना पडून गेले. जर संविधान लिहिलं नसतं तर आज आपली इथं उभं राहण्याची लायकी नसती. जय भीम. जय भारत. माझं नाव अक्षय तायडे. संविधान बनवायला लय दिवस लागले, म्हणजे 2 वर्ष 11 महिने 11 18 दिवस. हे डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हे मसुदा समितीचे अध्यक्ष. आता जे नेते झाले ते संविधान पाळायला पाहत आहे, पण ते तर होणार नाही. ते तर आमच्या बापाची कमाई आहे, त्याला लय मेहनत घेतली बाबांनी. एक शेर म्हणतो सर, हम जिंदा है अगर जिंदगी से हिला देंगे, हम जिंदा है अगर जिंदगी से हिला देंगे, मछली का सीना गरीब से मिला देंगे. हम जय भीम वाले लोग हैं, जब कोई संविधान पे उंगली उठाएंगे हम बहते पानी को भी आग लगा देंगे. जय भीम सर. यह स्पिरिट है बाबा साहब के विचारों का, कि बाबा साहब के संविधान को कोई हाथ नहीं लगा देंगे तो हम पानी को भी आग लगा देंगे. ये कहने वाले शेरो शायरी वाली बात बहुत अच्छी लगती है दर्शकों, लेकिन सही माने में इस देश में यह संविधान खतरे में है, आपको सबको पता है, क्योंकि यही संविधान दिल्ली के जंतर मंतर को यहाँ पे 8 अगस्त को यहाँ पे खुले आम फाड़ डाला है, उसको जला डाला है. आज तक भी कोई वहाँ पर कोई गुनाह यहाँ पे साबित नहीं हुआ है, क्योंकि ये विचार जो है आज बाबा साहब को मिटाने का षड्यंत्र इस देश में है. लेकिन बाबा के बंदे जब तक जागरूक होंगे तो बाबा साहब का विचार ये इस मीडिया के माध्यम से चलते ही रहेगा. जय भीम. सूरज गायकवाड़. सूरज भोकाय संगल. ये संविधान नहीं होते तो ये देश का पंतप्रधान चाय वाला नहीं होता. और कुछ. जय भीम. जय भीम. जय भीम. जय भीम. काशीनाथ एकनाथ गायकवाड़. मी संविधानामुळे आपल्याला चांगलं राहण्याचं, व्यवस्थित कपडे घालण्याचं, शिक्षण वगैरे हे सर्व संविधानामुळेच मिळालं. पंचायत समिती, जिल्हा परिषद, मंत्री वगैरे आपल्या बाबासाहेबांमुळेच मिळालं आहे, संविधानाच्या माध्यमातून मिळालं आहे. जय भीम साहेब. जय भीम. मी गणेश सुरवाडे. संविधानामुळे आपल्याला व्यक्ती स्वतंत्र आहे, आपण कुठेही काही आपल्या एखाद्या आर्थिक जे मालमत्ता घेऊ शकतो. एखादा व्यक्ती आपल्या लोकशाहीच्या नुसार आपण कुठेही आपलं एक म्हणणं मानू शकतो, बोलू शकतो. हेच नव्हे तर SC ST OBC यांना, महिलांना राष्ट्रपती झाल्या, पंतप्रधान झाल्या, हे आपल्या संविधानामुळेच. लोकशाही ही जगातली सर्वात मोठी लोकशाही आपली भारतातली. बस. जय. दर्शको, ऐसी कुछ बातें होती है जो सही मायने में हमारे समाज के बहुत सारे तबकों को यहाँ पे मालूम नहीं है, लेकिन हर गांव में से कुछ ना कुछ ऐसी नई बात इस शो के माध्यम से बाहर आती है, लोग बताते जाते हैं और वही बात बन जाती है एक लोगों की जुबानी, वही हो जाती है संविधान की कहानी. क्या कहते हैं लोग संविधान के बारे में? अगर बाबा साहब का संविधान नहीं होता, कुछ महिला भी हमारे साथ जुड़ी है, वो महिलाओं से भी जानेंगे क्या कहती है महिलाएं.
आई बापाऊन भीमाचे उपकार लय हायर, आई बापाऊन भीमाचे उपकार लय हायर, तुम्ही खाता त्या भाकरीवर बाबासाहेबाची सही हायर, तुम्ही खाता त्या भाकरीवर बाबासाहेबाची सही हायर। जय भीम जय भारत। संविधानाने शिक्षणाचा अधिकार दिलाय, ज्या काळात मुलींना स्त्रियांना शिक्षण घेणं मान्य नव्हतं ते संविधानाने हक्क देऊन म्हणजे हक्क मिळवून दिला आहे। मी एवढंच म्हणू शकते संविधान म्हणजे जीवन। क्या बात है, जोरदार ताली हो कैसा, संविधान बोले तो जीवन, हमारा लाइफ क्या कहते हैं महिला जानेंगे। जय भीम बोलो। जे आपलं काही संविधान आहे आपल्या भारत राज्य घटने भारताचं, ते संविधान आपल्याला सर्व गोष्टींचं स्वातंत्र्य आणि समता न्याय बंधुता हे सर्व तत्व तर देतातच। त्यांनी बाबासाहेबांच्याकडून लागू तितके प्रयत्न करले, पण आपल्यालाही काही प्रयत्न करायचे आणि ते नुसते बोलून न दाखवता कृतीतून आणून दाखवायचे। तर मग मला एक शेर म्हणायचा आहे, रुतबा तेरे शीश को मेरे संविधान से मिला है, हे संविधान भी मुझे तेरे संविधान से मिला है, ना जिंदगी ना औरों को जो मिला है वो मुकंदर से मिला है, हम तो मुकंदर भी तेरे संविधान से मिला है, ना जिंदगी की खुशी ना मौत का गम, जब तक है दम जय भीम कहेंगे हम। क्या बात है, जय भीम। दर्शकों, इसी प्रकार की आवाज ये महिलाओं और लड़कियों के साथ साथ बाबा साहब की ये जो रणरागिणी है समाज में उभरी हुई, ये बताती रहती है बाबा साहब के विचारों का ये सिलसिला जारी रहेगा। क्या कहती है महिला जानेंगे उनसे। जय भीम। संविधान घड्याला बाबा साहेबांना 2 वर्ष 11 दिवस 11 महिने 2 दिवस असे दिवस लागले। त्यांनी पावाच्या तुकड्यावर दिवस काढले आणि त्यांना भीमाची बुद्धाची साथ होती म्हणून त्यांनी हे संविधान आपल्यासाठी लिहून ठेवले आणि त्यांनी आपल्यासाठी खूप काही केले। जय भीम। दर्शकों, लोग जुड़ते जाते हैं हमारे साथ, कहते हैं मन की बात जानेंगे लोगों से, ये शो है मेरा गांव, भारत का संविधान करेगा आदर्श गांव का निर्माण। तो लोग जुड़ जाते हैं हमारे साथ, क्या है भारत का संविधान जानेंगे लोगों से। दर्शकों, इसी प्रकार अगर आपको भी अपने गांव में इस कार्यक्रम का आयोजन करना है, अपने इलाके में, अपने बिहार में, अपने कस्बे में, तो मैं प्राध्यापक गजेंद्र कवि आप मुझे इस कार्यक्रम के साथ दिए हुए मेरे नंबर पर यहाँ पे कॉल कर सकते हो या हमारे लॉर्ड बुद्धा टेलीविजन का मुख्यालय नागपुर कार्यालय में भी संपर्क कर सकते हो। दर्शकों, इसी प्रकार मैं आपको लेके चलूंगा किसी ऐसे एक नए गांव में जहाँ पर होगा संविधान के ऊपर चर्चा, जहाँ पर होगा एक बुद्ध विहार और जहाँ पर होंगे हमारे लोग जो बताएंगे संविधान के बारे में। तो मिलते हैं इसी प्रकार किसी एक दूसरे विहार में, गाँव में, कस्बे में या दबके में। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। जय भीम, नमः बुद्धाय। जय भीम, जय भीम, जय भीम, जय संविधान, जय संविधान, जय संविधान, जय संविधान।